अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अगर आपके पास इस तरह के स्पीकर हैं तो आप अपने स्पीकर को घर बैठे खुद ही ठीक कर सकते हैं। अगर आपका स्पीकर लेफ़्ट साइड और राइट साइड नहीं काम कर रहे तो आपने क्या काम करना है। सबसे पहले आपने अपने ये वाले पॉइंट है जो सा इसको चेक करना है अच्छी तरीके से मीटर से। अगर आप नहीं इसको चेक कर सकते तो आप एक छोटा सा इस तरह का कोई भी औज़ार ले लें। उसके बाद यहाँ से आपने इन दोनों को अटैच करके चेक करना। अगर आपका स्पीकर चल जाता है तो ठीक है, अगर नहीं चलता तो आपने इसको उतार देना है। उसके बाद यहाँ पर सारे इसके पॉइंट को सोल्ड सारों को कर देना है, इसके साथ अटैच कर देना है ताकि आपका स्पीकर चल जाएगा। ये देखें, मैंने इन दोनों को आपस में जोड़ दिया है। इसके बाद ये मेरा स्पीकर चल पड़ा है।